तो जैसे कि आप लोग थंबनेल में देख चुके हैं कि हम लोगों का बुंगलुंग ट्रिप कैंसिल हो गया था, इसके बारे में आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा। तब तक आप लोग इस ट्रिप का छोटा सा सिनेमैटिक वीडियो देख लीजिए। तो एक्चुअली बाइक में हम लोग निकल चुके थे, लेकिन जिस रोड से हम लोग बुंगलुंग जाते हैं उस रोड पर काफी ज्यादा कंस्ट्रक्शन चल रहा था। तो अभी जो आप लोग फोटो देख रहे हैं वो उसी रोड का ही है जो हमें बुंगलुंग की ओर ले जाती है। तो मैं पहले भी स्कूल ट्रिप से ये जगह आया था अपने दोस्तों के साथ, लेकिन इतना ज्यादा रोड का खराब कंडीशन उस टाइम पे नहीं था। तो अगर आप लोग में से किसी को रोड ट्रिप में जाना है बुंगलुंग तक, तो प्लीज आप लोग किसी लोकल के गाइडेंस से ही जाएं। तो उम्मीद है आप लोगों को मेरा वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए और घंटी वाला बटन दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना मत भूलिएगा। मैं ऐसी ट्रैवल वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहूंगा। तब तक के लिए स्टे सेफ, पीस।